Welcome students. Today we'll continue with the first chapter, that is nature, purpose and scope of business. We have already covered the introduction and economic activities and non-economic activities and the difference between the two. Today we'll be doing point number 1.4, that is types of economic activities. Basically there are three types of economic activities, that is business, profession and employment. First, we'll be dealing with the meaning and definition of business. Business is the word derived from the English word busy, which means to remain active or to be active continuously. It means the business is something which is the continuous activity. जो एक्टिविटी आप शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए करेंगे, that is not termed as business, but the business is something, the activity which is continue for a longer period of time. Business is carried out with the motive of getting profit. Business आप करते हैं तो आपका motive या aim, आपका objective होता है profit earn करने का या wealth को maximize करने का. The concept of business is related with the profit motive. Sometimes the losses incurred in the business, even though it is an economic activity. बिजनेस एक्टिविटी जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी बोला जाता है, जैसा कि इकोनॉमिक एक्टिविटी इज डन विद द मोटिव ऑफ अर्निंग इकोनॉमिक गेन्स, वैसा ही बिजनेस भी इकोनॉमिक एक्टिविटी बोला जाएगा क्योंकि वो भी मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट से ही किया जाता है. इट इज डिफरेंट थिंग दैट कि बिजनेस के एंड ऑफ द ईयर आपको लॉस भी हो सकता है क्योंकि उसका जो रिजल्ट है वो अनसर्टन है, प्रॉफिट है या लॉस भी हो सकता है. पर आपका मोटिव हमेशा, यहाँ बिजनेस आप जब शुरू करते हैं तो ये सोचकर ही करते हैं कि आपको एंड ऑफ द ईयर प्रॉफिट ही होगा, या प्रॉफिट कमाने के एम से ही आप इकोनॉमिक एक्टिविटी बिजनेस करते हैं, लॉस अर्न करने के मोटिव से नहीं. A brief and the precise definition of the business can be stated as follows. Business means any legal economic activity with the motive of profit. Business activity जो है वो economic activity है क्योंकि वो motive उसका होता है profit earn करने का, but it should be legal economic activity. कोई भी illegal काम अगर आप करते हैं with the motive of earning profit is not business. Now point number 1.5.2, that is characteristics of business. Number 1 is objective of profit. The fundamental objective of the business is to obtain the profit through economic activity. Business का primary motive या objective होता है profit earn करने का. In the absence of profit there is no possibility of business. अगर आपका कोई motive profit earn करने का नहीं है तो वो बिजनेस पॉसिबल नहीं है या वो बिजनेस एक्टिविटी नहीं है. प्रॉफिट इज एसेंशियल टू कंटिन्यू द बिजनेस. प्रॉफिट ही आपको ज़रूरी होता है जिसके लिए आप कंटिन्यू रखते हैं बिजनेस. आपका मोटिव जब प्रॉफिट होता है तो ही आप बिजनेस कंटिन्यू रखते हैं. अगर प्रॉफिट आप अर्न नहीं कर पाते हैं तो बिजनेस क्लोजर में आ जाता है. The goods are sold at the price higher than the cost price. It is called profit. Profit किस तरीके से earn होता है या profit क्या होता है? जब आप goods खरीदते हैं cost price पे, that is cost price, और जब वही goods को आप sell करते हैं किसी और को तो उससे higher price पे आप sell करते हैं. तो cost price जिस price में आपने खरीदा और जिस प्राइस में आपने किसी और को वो चीज बेची, उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है वो प्रॉफिट होता है. द एफिशिएंसी ऑफ द बिजनेस इज इवन मेजर्ड विद द मेजरमेंट ऑफ प्रॉफिट. मतलब जब आप बिजनेस करते हैं तो अगर एंड ऑफ द ईयर प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं तो आपका बिजनेस एफिशिएंसी है, मतलब आपका बिजनेस एफिशिएंटली चल रहा है, अच्छा कर रहे हैं. और अगर आपका प्रॉफिट नहीं अर्न होता है, लॉस अर्न होता है या प्रॉफिट कम हो जाता है, इट मीन्स आपका बिजनेस आप अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, एफिशिएंसी लो है. प्रॉफिट इज thus said it is barometer of the business. आप
प्रॉफिट से पता लगा सकते हैं कि बिजनेस आपका अच्छा चल रहा है या नहीं चल रहा है, इसीलिए उसको बैरोमीटर भी बोला जाता है। पॉइंट नंबर 2, एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। बिजनेस में आप एक्सचेंज करते हैं या गुड्स को या सर्विसेज को। When the goods and services are sold either by manufacturing or by purchasing, दो तरीके का बिजनेस हो सकता है, या तो आप गुड्स और सर्विस को प्रोड्यूस करते हैं या फिर कहीं और से खरीद के और आप बेचते हैं, दैट इज ट्रेडिंग। सो बिजनेस इज मैन्युफैक्चरिंग, प्रोड्यूस करना गुड्स या सर्विसेज को, या गुड्स को बेचना, दैट इज ट्रेडिंग। Goods in physical form and the services in invisible or intangible form are exchanged. बिजनेस में आप एक्सचेंज करते हैं फिजिकल गुड्स को, जिसका फिजिकल फॉर्म है, जिसको आप टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, विजिबल है, या सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं जो इनविजिबल है, इनटेंजिबल है, जिसको आप देख नहीं सकते, टच नहीं कर सकते हैं। Example, a company manufacturing electric equipments exchanges the physical goods, while a company providing electric service exchange the services. जैसा कि कोई भी कंपनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स बेच रही है तो वो फिजिकल गुड्स है, पर जैसा कि BSNL है जो आपको टेलीफोन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, तो वो एक्सचेंज कर रहे हैं सर्विसेज को। तो बिजनेस के अंदर आप या गुड्स या सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं या मैन्युफैक्चर करते हैं। वी आर ऑन पेज नंबर 3 नाउ। पॉइंट नंबर 3, रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। बिजनेस जो है इन्वॉल्व करेगा रिस्क एंड एलिमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी। बिजनेस जो है फुल ऑफ रिस्क होता है, हर एक स्टेप पे आपको रिस्क लेना है, बिकॉज विदाउट रिस्क बिजनेस पॉसिबल नहीं है। और अनसर्टेनिटीज है, अनसर्टेनिटी ऑफ द रिटर्न, मतलब एंड ऑफ द ईयर, आप पूरा साल बिजनेस करते हैं, मेहनत करते हैं, एंड ऑफ द ईयर आपको रिटर्न में क्या मिलेगा, प्रॉफिट या लॉस भी अर्न हो सकता है, तो उसका रिटर्न अनसर्टन है। अनसर्टन इज पता नहीं है कि रिटर्न क्या होगा, लॉस होगा या प्रॉफिट होगा। इट इन्वॉल्व्स मैन मेड रिस्क। बिजनेस के अंदर रिस्क हो सकता है जो मैन मेड, इंसान का बनाया हुआ है, जैसे कि फायर है, एक्सीडेंट है, स्ट्राइक अगर एम्प्लॉयज करते हैं, रायट्स होते हैं, या रॉबरी हो जाता है, थेफ्ट, चेंज इन दी प्रेफरेंसेस। आपने जो प्रोड्यूस किया तो आपके प्रोडक्ट को लोगों का प्रेफरेंस चेंज हो गया, उनको अब और कुछ लेना है और अच्छा लग रहा है, तो आपके प्रोडक्ट का प्रेफरेंस उनका चेंज हो सकता है, दैट इज ऑल्सो रिस्क। डिक्रीज इन द डिमांड। आप जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, प्रोडक्ट बेच रहे हैं या प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसका डिमांड ऑल ऑफ सडन डिक्रीज हो गया। आपने प्रोड्यूस करके रखा गोडाउन में, पर स्टॉक रखा है, बट उसका डिमांड ऑल ऑफ सडन डिक्रीज हो गया, तो दैट इज ऑल्सो रिस्क इन द बिजनेस। आपको लॉस हो सकता है, आपको उसको डिस्काउंट देके और बेचना पड़ेगा या कोई और तरीका आपको ढूंढना पड़ेगा। चेंज इन द लाइफस्टाइल ऑफ द पब्लिक, टेस्ट, हैबिट, कंपटीशन, चेंज इन द टेक्नोलॉजी, दीज आर ऑल मैन मेड रिस्क। लाइफस्टाइल लोगों का चेंज हो गया, फैशन चेंज हो गया, या उनका टेस्ट चेंज हुआ, हैबिट चेंज कर दिया, अब तक जो यूज कर रहे थे उन्होंने वो प्रोडक्ट छोड़ के कुछ दूसरा यूज करना शुरू किया, या कंपटीशन बढ़ गया मार्केट में, जो आप सेल कर रहे हैं दूसरे भी लोग, दूसरे भी ट्रेडर्स मार्केट में एंटर हुए जो आप ही के जैसा दूसरा प्रोडक्ट वो लोग सेल कर रहे हैं, तो आपका कंपटीशन, आपके प्रोडक्ट का कंपटीशन जो है वो बढ़ जाएगा। चेंज इन द टेक्नोलॉजी, जो टेक्नोलॉजी आप यूज करते थे मैन्युफैक्चर करने के लिए, वो टेक्नोलॉजी जो है ऑब्सोलेट हो गया, पुराना हो गया, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो भी आउटडेटेड हो जाएगा, आपको भी नया टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपके प्रोडक्ट का डिमांड भी लो हो जाएगा। सो दिस इज ऑल्सो द बिजनेस रिस्क। एंड देन नेचुरल रिस्क भी हो सकता है बिजनेस में, जैसा कि सुनामी है, अर्थक्वेक है, स्ट्रॉम है,
जिसकी वजह से भी आपके प्रोडक्ट का डिमांड कम हो सकता है और बिजनेस में लॉसेस हो सकते हैं। ऑल दीज रिस्क एडवर्सली बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट करेंगे आपके बिजनेस को, और जो इनकम आप अर्न करते हैं बिजनेस में उसको अफेक्ट करेगा। द रिटर्न फ्रॉम द बिजनेस बिकम अनसर्टन ड्यू टू द वेरियस रिस्क, और ये सारी मैन मेड रिस्क या नेचुरल रिस्क की वजह से आपका जो बिजनेस है अनसर्टन हो जाता है, लॉस भी हो सकता है या आपको प्रॉफिट भी अर्न हो सकता है। समटाइम्स देयर इज लॉस इन द बिजनेस ड्यू टू द रिस्क इवन दो द मोटिव ऑफ द बिजनेस इज प्रॉफिट। आपका मोटिव, बिजनेस आपने शुरू किया, आपके इंटेंशंस मोटिव होता है कि प्रॉफिट कमाना है, पर रिस्क होता है, अनसर्टन होता है आपका रिजल्ट, एंड ऑफ द ईयर लॉस भी अर्न हो सकता है। पॉइंट नंबर 4, क्रिएशन ऑफ द यूटिलिटी। बिजनेस जो है वो यूटिलिटी क्रिएट करने का तरीका है, मतलब यूटिलिटी इज किसी भी चीज को यूजफुल बनाना। जो चीज यूजफुल नहीं है उसको आपके लिए यूजफुल बनाना, दैट इज बिजनेस। बिजनेस क्रिएट करेगा यूटिलिटी इन 3 फॉर्म्स, 3 वेज, दैट इज फॉर्म यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी एंड टाइम यूटिलिटी। फॉर्म यूटिलिटी इज कि किसी भी चीज का फॉर्म चेंज कर देना, जैसा कि फॉरेस्ट में वुड है जो आपके काम का नहीं है, लॉग्स ऑफ वुड पड़ा है फॉरेस्ट में, उसको लेकर आना, वो लॉग्स ऑफ वुड में से फर्नीचर बनाना, उसका आपने फॉर्म चेंज किया, तो फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट किया, फर्नीचर बना के आपने बेचा, दैट इज बिजनेस। प्लेस यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी क्रिएट करना, सैंड जो सी शोर पे पड़ा है जो आपके काम का नहीं है उसको सी शोर से उठा के कंस्ट्रक्शन प्लेस पे पहुंचाना, दैट इज क्रिएशन ऑफ द प्लेस यूटिलिटी। बिजनेस इज ऑल्सो क्रिएशन ऑफ प्लेस यूटिलिटी। एंड टाइम यूटिलिटी, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको थ्रू आउट द ईयर प्रोड्यूस किया जाता है, पर उसको पर्टिकुलर टाइम पे, स्पेसिफिक टाइम पे ही आपको बेचा जाता है। जैसा वुलन क्लोथ्स, आपको समर में वुलन क्लोथ्स आर नॉट रिक्वायर्ड, पर जब विंटर आता है आपको वो सप्लाई किया जाता है मार्केट में, दैट इज क्रिएशन ऑफ टाइम यूटिलिटी विच इज ऑल्सो बिजनेस। When the raw material is converted into the consumable finished goods, किसी भी रॉ मटेरियल को कंज्यूमेबल फॉर्म में उसका फॉर्म चेंज करना, क्रिएशन ऑफ द फॉर्म यूटिलिटी टेक प्लेस। तो उसका फॉर्म आपने चेंज किया और आपने उसका यूटिलिटी बढ़ा दिया, यूजफुलनेस बढ़ा दिया, सो दैट इज बिजनेस। व्हेन द गुड्स आर carried over from the place of the production to the place of consumption, that is creation of place utility. Then goods are stored when they are not needed and supplied at the time when they are needed, that is the creation of time utility. गुड्स को प्रोड्यूस करना पर उसको सप्लाई उसी टाइम पे करना जब आपको रिक्वायरमेंट है, दैट इज क्रिएशन ऑफ द टाइम यूटिलिटी। देन पॉइंट नंबर 5, कंटिन्यूएशन ऑफ द एक्टिविटी। बिजनेस वही है जो कंटिन्यू रहेगा, रेगुलर रहेगा। बिजनेस इज नॉट डन फॉर द शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम। बिजनेस इज एन ऑन गोइंग मॉनेटरी एक्टिविटी, वो ऑन गोइंग है, कंटिन्यूस है और मॉनेटरी एक्टिविटी है, मनी के लिए, मॉनेटरी गेन्स के लिए एक्टिविटी किया जाता है, दैट इज बिजनेस। A businessman does the activity of purchase and sell continuously with the objective of profit. If a trader or the producer construct a building for his residence and later on sells it and earn the profit, it is not business, because the activity of the purchase and sell of the building is not a regular or continuous activity for him. तो जो भी सारी एक्टिविटीज शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होती हैं, जैसे कि बिल्डिंग आपने अपने रेजिडेंस के लिए, रहने के लिए उसको बनाया, बिल्ट किया और फिर उसको थोड़े टाइम के बाद सेल कर दिया प्रॉफिट अर्न करने के लिए, तो वो बिजनेस नहीं है, क्योंकि बिजनेस इज समथिंग विच इज ऑन गोइंग मॉनेटरी एक्टिविटी जो कंटिन्यू रहेगा फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम और उसका मोटिव मॉनेटरी रिटर्न्स अर्न करने के लिए ही होता है। पॉइंट नंबर 6, द
द रिक्वायरमेंट ऑफ द मनी, बिजनेस करने के लिए आपको मनी की जरूरत होती है, कैपिटल की जरूरत होती है फ्रॉम द बिगनिंग टिल द एंड। जब तक आप बिजनेस करेंगे तब तक आपको मनी का रिक्वायरमेंट होता है। मनी इज रिक्वायर्ड टू मैन्युफैक्चर फिनिश गुड्स फ्रॉम द रॉ मटेरियल। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस कर रहे हैं, कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो प्रोड्यूस करने के लिए आपको मनी चाहिए। अगर आप ट्रेडर हैं, परचेज कर रहे हैं और सेल कर रहे हैं, तो आपको गुड्स या सर्विसेज को परचेज करने के लिए मनी चाहिए। सो मनी इज रिक्वायर्ड फॉर द बिजनेस। पॉइंट नंबर 7 इकोनॉमिक एक्टिविटी है, बिकॉज बिजनेस इज ऑल्सो डन विद द मॉनेटरी रिटर्न्स फॉर द मोटिव ऑफ अर्निंग मॉनेटरी रिटर्न्स। Business is the part of economic activity undertaken with the motive of making profit through earnings. तो बिजनेस भी आप करते हैं, आपका इंटेंशन, ऑब्जेक्टिव या मोटिव होता है कि एंड ऑफ द ईयर आपको प्रॉफिट अर्न होगा, बट रिटर्न्स आर अनसर्टन, लॉस भी हो सकता है, पर आपके इंटेंशंस या मोटिव हमेशा प्रॉफिट अर्न करने का ही होता है। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी इज ऑल्सो फॉर अर्निंग the profit or monetary returns.